तुम्हारा असल टारगेट अजलान नहीं, मैं हूँ। अकाउंट पर पाबंदी भी मैंने लगवाई है। तुम्हें जरा शर्म नहीं आती? जो पैसा तुम्हारा नहीं उसका हिसाब मांगते हो? हाँ, बताओ। अच्छा बस अंकल, बस करें। वाह, अब तुम अपने चचा को मेरे आगे कर रहे हो? हाँ, ठीक है, ठीक है, ये मैं कभी नहीं भूलूंगा। काश तुम इस आदमी की बातों में ना आते, क्योंकि इसके इरादे कुछ और हैं। बात सुनो, बाहर का रास्ता राइट की तरफ है, जाओ यहां से, चलो।